सियावर रामचंद्र जी की जय। पिता भवन जब गई भवानी, दक्ष त्रास काहू न सन्मानी। सादर भले मिली एक माता, भगिनी मिली बहुत मुस्काता। भवानी जब पिता दक्ष के घर पहुंची, तब दक्ष के डर के मारे किसी ने उनकी आवभगत नहीं की। केवल एक माता भले ही आदर से मिली, बहिनें बहुत मुस्कुराती हुई मिली। दक्ष ने कछु पूछी कुशलाता, सती बिलों की जरे सब गाता। सती जाई देखूं तब जागा, कतहु न दीख शंभु कर भागा। दक्ष ने तो उनकी कुछ कुशल तक नहीं पूछी। सती जी को देखकर उल्टे उनके सारे अंग जल उठे। तब सती ने जाकर यज्ञ देखा, तो वहाँ कहीं शिव जी का भाग दिखाई नहीं दिया। तब चित्त चढ़ेउ जो शंकर कहेउ, प्रभु अपमान समुझी उर दहेउ। पाशिल दुख न हृदय अस व्यापा, जसिए भयो महापरितापा। तब शिव जी ने जो कहा था वह उनकी समझ में आया। स्वामी का अपमान समझकर सती का हृदय जल उठा। पिछला पति परित्याग का दुख उनके हृदय में उतना नहीं व्यापा था, जितना महान दुख इस समय पति अपमान के कारण हुआ। यद्यपि जगदारुण दुख नाना, सबते कठिन जाति अभिमाना। समझी सो सती ही भयउ अति क्रोधा, बहुविधि जननी कीन प्रबोधा। यद्यपि जगत में अनेक प्रकार के दारुण दुख हैं, तथापि जाति अपमान सबसे बढ़कर कठिन है, यह समझकर सती को बड़ा क्रोध हो आया। माता ने उन्हें बहुत प्रकार से समझाया बुझाया। शिव अपमान न जाई सही, हृदय न होई प्रबोध। सकल सबई हटि हटकी तब, बोली बचन सरकोध। सियावर रामचंद्र जी की जय। परंतु उनसे शिव जी का अपमान सहा नहीं गया, इससे उनके हृदय में कुछ भी प्रबोध नहीं हुआ। तब वे सारी सभा को हट पूर्वक डांट कर क्रोध भरे वचन बोली। मंगल भवन अमंगलहारी, द्रवो सुदशरथ अजिर बिहारी। दीन दयाल वीरद संभारी, हरहु नाथ मम संकट भारी। सुनहु सभासद सकल मुनिंदा, कही सुनी जिन शंकर निंदा। सो फल तुरत लहव सब काहू, भली भांति पछिताव पिताहु। हे सभासदों और सभी मुनीश्वरों सुनो, जिन लोगों ने यहाँ शिवजी की निंदा की या सुनी है, उन सबको उसका फल तुरंत ही मिलेगा, और मेरे पिता दक्ष भी भली भांति पछताएंगे। संत शंभु श्रीपति अपवादा, सुनिए जहाँ तह असिमर जादा। काटिए तासु जीव जो बसाई, श्रवण मोदिन तय चलई पराई। जहाँ संत शिवजी और लक्ष्मीपति विष्णु भगवान की निंदा सुनी जाए, वहाँ ऐसी मर्यादा है कि यदि अपना वश चले तो उस निंदा करने वाले की जीव काट लें, और नहीं तो कान मूंद कर वहाँ से भाग जाएं। जगदात्मा महेश पुरारी, जगत जनक सबके हितकारी। पिता मंद मति निंदत ते ही, दक्ष शुक्र संभव यह देही। त्रिपुर दैत्य को मारने वाले भगवान महेश्वर संपूर्ण जगत के आत्मा हैं। वे जगत पिता और सबका हित करने वाले हैं। मेरा मंद बुद्धि पिता उनकी निंदा करता है, और मेरा यह शरीर दक्ष ही के वीर से उत्पन्न है। तजियों तुरत देह ते ही हेतु, उर धरि चंद्र मौलि वृष केतु। अस कही जोग अग्नि तनुजारा, भयो सकल मुख हाहाकारा। इसलिए चंद्रमा को ललाट पर धारण करने वाले वृष केतु शिव जी को हृदय में धारण करके मैं इस शरीर को तुरंत ही त्याग दूंगी। ऐसा कहकर सती जी ने योगाग्नि में अपना शरीर भस्म कर डाला। सारी यज्ञशाला में हाहाकार मच गया। सती मरण सुनि शंभुगण लगे करन मख खीस। यज्ञ विध्वंस बिलो की भृगु, रक्षा कीन मुनीस। सियावर रामचंद्र जी की जय। सती का मरण सुनकर शिवजी के गण यज्ञ विध्वंस करने लगे। यज्ञ विध्वंस होते देख मुनीश्वर भृगु जी ने उसकी रक्षा की।
मंगल भवन अमंगल हारी, द्रभो सुदशरथ अधिर बिहारी, दीन दयाल विरद संभारी, हरहु नाथ मम संकट भारी। समाचार सब संकर पाए, वीरभद्र कर कोप पठाए, जगे विध्वंस जाय तिन कीना, सकल सुरन विधिवत फलु दीना। ये सब समाचार शिवजी को मिले, तब उन्होंने क्रोध करके वीरभद्र को भेजा। उन्होंने वहाँ जाकर यज्ञ विध्वंस कर डाला और सब देवताओं को यथोचित फल दंड दिया। भई जगविदित दक्ष गति सोई, जसी कछु शंभु मक्के होई। यह इतिहास सकल जग जानी, ताते मैं संक्षेप बखानी। दक्ष की जगत प्रसिद्ध वही गति हुई जो शिवद्रोही की हुआ करती है। यह इतिहास सारा संसार जानता है, इसलिए मैंने संक्षेप में वर्णन किया। सती मरत हरिसन बरुमागा, जन्म जन्म शिव पद अनुरागा। तही कारण हिमगिरी रह जाई, जन्मी पार्वती तनु पाई। सती ने मरते समय भगवान हरि से यह वर मांगा कि मेरा जन्म जन्म में शिवजी के चरणों में अनुराग रहे। इसी कारण उन्होंने हिमाचल के घर जाकर पार्वती के शरीर से जन्म लिया। जब ते उमा सैल ग्रह जाई, सकल सिद्ध संपत्ति तह छाई। जह तय मुनि ने सुआश्रम कीन्हे, उचित भास हिम भूधर दीने। जब से उमा जी हिमाचल के घर जन्मी, तब से वहाँ सारी सिद्धियाँ और संपत्तियाँ छा गई। मुनियों ने जहाँ तहाँ सुंदर आश्रम बना लिए और हिमाचल ने उनको उचित स्थान दिए। सदा सुमन फल सहित सब, द्रुम नव नाना जाति। प्रगटी सुंदर सैल पर, मणि आकर बहु भांति सियावर। रामचंद्र पद जय शरणम। उस सुंदर पर्वत पर बहुत प्रकार के सब नए नए वृक्ष सदा पुष्प फलयुक्त हो गए और वहाँ बहुत तरह की मणियों की खाने प्रकट हो गई। मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवो सुदशरथ अधिर बिहारी, दीन दयाल विरस संहारी, हरहु नाथ मम संकट भारी। जय सियाराम।